जी बिस्मिल्लाह। ये एचपी का लैपटॉप है, एचपी राइट बुक है, 820 मॉडल नंबर है इसका। इसको प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये चार्जर इसका प्लग इन किया हुआ है, तो ये चेक करें। ये चार्जिंग की लाइट जो है ना, ये ऑन है। ये पावर वाला बटन पुश करता हूँ मैं, तो ये बिल्कुल ही डेड है, यानी कि ऑन नहीं हो रहा। चार्जिंग हो रही है इसकी, ये मशीन के ऊपर लोड भी ले रहा है, ठीक है, लेकिन स्विचिंग नहीं कर रहा। तो ये चेक करते हैं कि प्रॉब्लम क्या है। इसके लिए इसको ओपन करना पड़ेगा, तो इसको ओपन करके तो वेरीफाई करेंगे कि प्रॉब्लम किस चीज़ में आ रही है। बटन तो तकरीबन ठीक लग रहा है इसका, लेकिन स्विचिंग नहीं हो रही। चलें इसको ओपन करते हैं, फिर वेरीफाई करते हैं इसको कि प्रॉब्लम किस एरिया में आ रही है। चलें इसको ओपन कर लें।